हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आप सभी ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, कभी अक्सर आपने अपने दोस्त को या किसी को भी फ़ोन करते हो और कभी ऐसा होता है कि आप अपना फ़ोन स्पीकर पर लगाते हो, आवाज़ बहुत कम आता है फ़िलहाल, जैसे कि ना के बराबर से आप हैंड कॉल पे बात करते हो। जी हाँ, जैसे कि आप अपने फ़ोन से बिना स्पीकर पर बात करते हो, उसी तरह से स्पीकर चालू करने के बाद भी आवाज़ स्लो आती है। तो ऐसा क्यों होता है मैं आपको बताऊंगा फ़िलहाल, और वीडियो में बने रहिए। इसकी जो प्रॉब्लम है वो पूरा सॉल्व करके आपको बता सकता हूँ। तो वीडियो को लाइक करें ज़रूर, चैनल को सब्सक्राइब करें, आगे बढ़ते हैं। तो शुरू करता हूँ आज की वीडियो, और उम्मीद करता हूँ सभी को वीडियो पसंद आएगा। तो आगे बढ़ते हैं अभी। तो यहाँ पर देखिएगा, जैसे मैं अपने दोस्त को फ़ोन लगाता हूँ एंड फ़ोन लगाने के बाद में सामने वाला जब उठा लेता है तो उसमें आवाज़ जो है एकदम स्लो वर्क करता है। तो इसका जो सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर आपको सेटिंग में जाना है, उसके बाद में देखिए आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद में आपको देखिए साउंड वाइब्रेशन। साउंड वाइब्रेशन में आने के बाद में आपको और नीचे आना है, आपको एडिशनल सेटिंग में आना है। और यहाँ पर आपको दिया है टॉप साउंड। जी हाँ, तो टॉप साउंड आपका ये ऑफ होगा, इसे ऑन कर देना है। डिलीट साउंड को बंद कर देना है एंड शॉर्ट साउंड एंड ये सब चालू रखना है। तो इसके बाद में जो ये प्रॉब्लम है ये आपकी सॉल्व हो जाएगी। और अगर आपकी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व नहीं होती है तो ये जो आपका जो रिंगिंग और जो है इसे ऑन रहना चाहिए फ़िलहाल। तो DNT में उसको ऑफ रखना चाहिए और इसमें आपको ऑन रखना चाहिए। तो ये सेटिंग पूरी कंप्लीट करने के बाद में आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। आपको अपना मोबाइल बंद करके चालू करना है एंड उसके बाद में बंद करके चालू करने के बाद में तो आपको अपना मोबाइल खोलना है। उसके बाद में आपको फिर फ़ोन लगाना है और देखिए आपकी जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाएगी। मुझे बहुत से कमेंट आए थे, ये फ़िलहाल कमेंट भी क्या, मेरे मोबाइल पे बहुत बार ऐसा इशू आया था। तो मैं बोला यार बहुत प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे किसी को बात करना है स्पीकर पे मतलब लगे तो इसमें क्या आवाज़ बहुत कम आती है कॉलिंग के टाइम पे। एंड ये इशू बहुत देखने को मिला है सभी रेडमी के मोबाइल्स में। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को वीडियो पसंद आएगा। लाइक और शेयर ज़रूर कर देना, क्योंकि मैं आपके लिए रेडमी फ़ोन्स के कुछ ऐसे टेक्निक एंड प्रॉब्लम इशू लाता रहता हूँ। तो ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स, बाय बाय।